असल वरहत ला वरक मौलाना अहमद लाट साहब की बहुत प्यारी कारगुजारी सहाबा कराम रजी अल्लाह के ईमान से पहले और बाद की जिंदगी हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए जजाक फरमाया मुझे क्या हो गया है मैं देख रहा हूँ तुम्हारा वक्त तुम्हारा पैसा तुम्हारी सलाहियतें तुम्हारे ताल्लुक तुम्हारी मुख्तलिफ नस्बतें चौबीस घंटे इस तरह इस्तेमाल हो रही है कि तो तुम जहन्नम की तरफ जा रहे हो और औंधे मुँह जहन्नम में गिर रहे हो मैं अल्लाह का नबी तुम्हें कुखें पकड़ पकड़ के बचा रहा हूँ कि ये तुम्हारी जान लगा रहे तुम्हारे वक्त लगाने की ये चीजें नहीं हैं वही शराब और बदकारी सितम, खून बहाना हर गलत में जाने खपती थी ये तुम्हारी तुम्हारा वक्त तो बहुत कीमती है तुम तो बैठे बैठे चुप के बैठे हो बिल्कुल होट भी नहीं हिले हाथ भी नहीं उठाए अंदर ही अंदर से बड़ी बड़ी जन्नतों के सौदे कर सकते हो इंसानों की हिदायत के लिए मक्खी के सर के बराबर अगर आंसू टपक गया तो जहन में ठंडी हो जाए तुम्हें तो अल्लाह लेकिन जहां तुम्हारी सलाहियतें इस्तेमाल हो रही है जहां तुम्हारा माल खर्च हो रहा है लो मैं तुम्हें नमूना देता हूं खैर उम्मती करनी सुमन लदी नहुम सुमल लदी नेहू मेरे जमाने की उम्मत बहुत अच्छी जैसे ये सारे तबका थे ना खेती वाले भी हैं दुकानदार भी हैं और नौकरी वाले भी हैं फैक्ट्रियों कारखानों वाले भी हैं गरीब भी हैं हमें ये सारे ये सारे तबका उस तो जमाने में भी थे लेकिन सब के लिए हजूर ने महल लगा दी कि मेरे ज़माने की उम्मत बहुत अच्छी मर्द भी औरत भी आवाम भी ख़वाज़ भी वजह मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब रहमतुल्लाह ला फरमाया करते थे कि आदमी जिधर का रुख करके खड़ा होता है ना जिधर उसका मुंह होता है वहां की तो सुई पड़ी हो तो वो भी नजर आ जाती है लेकिन पीठ के पीछे पहाड़ हो तो वो भी नजर नहीं आता पहाड़ कितना बड़ा, सुई कितनी फरमाया कि खैर उम्मती की वजह सौ फीसद उम्मत यानी कई कई दिन के फाके वाले सहाबा भी मिलते हैं एक खजूर पर गुजारा टिड्डियों का टिड्डियों का साथ, सफर ए, साथ, आ, के साथ रहे हम सातों में हमारा खाना सिर्फ टिड्डिया थी खजूर भी नहीं थी लेकिन जिंदगी का मकसद सामने था क्यों पैदा हुए हम कौन है? हम हैं हम इंसान हैं अशरफुल मखलूकात हैं अल्लाह के बंदे और नबी के उम्मती हैं इसलिए बच्चा जब पैदा होता है तो पैदा होते ही उसके साथ हकूक शुरू हो जाते हैं इनका पोता उसका नवासा इनका भांजा उनका भाई होते हैं ना? तो उन सबके हकूक होते हैं क्योंकि तमाम दुनिया है ही हकूक के अदा करने की जगह बदला उसका आखिरत में है इसलिए हकूकहबाद का बहुत बड़ा मसला बताया हिजबुल आजम की दुआओं में है अल्लाह तक फिर अल्लाह तेरी पनाह ऐसी गलती से ऐसे गुनाह से कि जिसको तू भी माफ न करे अल्लाह माफ़ ना करे सब माफ़ करते शिर को भी तहिद से बदल देते कि वो कौन सा गुना कि बंदों के हकूक अल्लाह नहीं माफ़ करेंगे बंदों ही से दिलवाएंगे इसलिए दुनिया हकूक़ के अदा करने के मस्जिद का हक है रास्ते चलते हैं उसका हक हैजूर रकम सल्ला तशरीफ ले जा रहे थे एक ऊँटनी ने शिकायत की हजूर से मुझसे काम बहुत लेता है और खुराक पूरी देता नहीं हजूर ने पूछा किसकी है एक सहाबी सामने आया भाई ये शिकायत करे तो काम ज्यादा लेता है और उसको पूरा पेड़ जानवर तक का हक बताया इसीलिए हजूर रकम सल्लाम ने मदी ने पाक तशीफ लाकर उनमें आपस में जोड़ पैदा करने के लिए मोहब्बतें पैदा करने के लिए कपड़े नहीं बांटे जमीनों के टुकड़े नहीं बांटे ये तुम रख लो ये तुम रख लो लड़ो मत ये नहीं किया बुनियादी तौर पर दो चीजें बता दी पूरा जो हजुल ने हिजरत के बाद मदीने वालों से खिताब किया था बहुत लंबा खिताब था उसमें बुनियादी बात थी बेन बेन ल्लाह, बेन बेन जिस बंदे बंदी ने अपना मामला अल्लाह से सही कर लिया दिलों पर कब्जा अल्लाह का है वो अल्लाह तुम्हारे सारी मखलूक के दरमियान के मामला को सही कर देंगे इसलिए सहाबा की सरत में है ना इंसान तो इंसान यहूदी मदीना में आता था तो वो ये कहता था कि देखे थे बहुत लोग लेकिन मोहम्मद वसल्लम के साथ ही सब ऐसे मालूम होते हैं जैसे एक ही माँ बाप की औलाद हो उनके बाजार देखे उनके मार्केट देखे बल्कि यहां तक हज़रत अली तालीब अबी तालिब रजी अल्लाह तो फरमाते थे मुसलिमीन का मुसल मुसलिन मुसलमानों के बाजार तो नमाज की जगह के जैसे कि जैसे वो मस्जिद में और नमाज में नीयत बांधते ही सर से पैर तक पाबंद जो पढ़ने को कहें जहाँ तस्वीर जहाँ कुरान जब रुकू जब से ये तो बाजार में मार्केट में ले आया दिया लिया लिया दिया उसमें भी पूरे पाबंद है अपनी इसलिए कि यूसुफ साहब रम्ला फरमाते थे हजूर अकम सलम को अल्लाह ने नमूना मर के भेजा जान माल सलाहियतें सही कहाँ लगें कि तुम्हारे नबी तुम्हारे लेने मना है जहां हजूर की जान लगी वहां हमारी जान लगे जहां माल खर्च किया इसलिए हजूर कम सल्लासम मदीना मनवर में जो माहौल बनाया हर मोहल्ला हर मोहल्ले की हर गली हर गली का हर घर हर घर का हर फर्द क्या मर्द क्या औरत क्या बच्चे एक ही कलिमा था सबके जबान पर बाप के बेटे बाद में बेटों के बाप बाद में शोहरों के शहरों की बीविया बाद में बीवियों के जितने रिश्ते सब बाद हम सबसे पहले बंदे अल्लाह के और जिस सांस हम अल्लाह के बंदे हैं उसी सांस हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसोल स तो मेरे भाई और बुजुर्गों जिस तरह हमने मौलाना लाड साहब की ये प्यारी कारगुज़ारी सुनी और इसमें बहुत ही प्यारी प्यारी बातें सुनाई गई है तो हमें इस पर अमल करना चाहिए और अपनी ज़िंदगी में शामिल करना चाहिए थोड़ी सी जिंदगी है इसको हमें साहिबा कराम अजमैन और सल्लम के दो तो तरीक़ों पर गुजारना चाहिए इसी में हमारा फ़ायदा है अल्लाह